Oh, oh my God. ये देखो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल माय व्यूअर्स। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ आप भी सब खैरियत से होंगे। तो ये देखिए कितनी ज़बरदस्त यहाँ पर स्नो पड़ चुकी है। सभी ट्रीज जो हैं वो स्नो में लिपटे हुए हैं। तो आज का व्लॉग हम स्टार्ट करेंगे विंटर वॉकिंग से। तो आज जो अभी नाउ टेम्परेचर है वो -3 है। बहुत ही ज़्यादा सर्दी है। बिना ग्लव्स के अगर आप पकड़ेंगे कैमरा, फ़ोन, कुछ भी, तो आपके ना हाथ जो हैं वो फुल फ्रीजिंग हो जाएंगे। तो देखिए कितना ब्यूटीफुल है। सब ट्रीज कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं ना। तो मैंने कहा चले मैं आज अपने व्यूवर्स के साथ शेयर करूं यहाँ का वेदर, फ्रीजिंग वेदर। कितना खूबसूरत लग रहा है ना। तो ये देखिए इतनी ज़्यादा बर्फ़ पड़ चुकी है कि ना जो ट्रक्स जो होते हैं ना उस क्लीनिंग करने वाले एवरी 2 आवर्स के बाद आ रहे हैं, क्लीनिंग कर रहे हैं। लेकिन उसके बावजूद स्नो पड़ती है। अभी तो थोड़ी देर के लिए रुकी हुई है, कल रात से पड़ रही थी, तो अभी कुछ बेहतर है। लेकिन मैंने टेम्परेचर में चेक किया कि अभी 2-3 आवर्स के बाद फिर स्टार्ट हो जाएगी स्नो ना। तो मैंने कहा चलो मैं थोड़ी सी वॉक कर रहा हूँ। बच्चे स्कूल थे, घर फारिग बैठी हुई थी, तो मैंने कहा वॉक भी हो जाएगी और मैं अपने व्यूवर्स के साथ शेयर भी करूँगी आज का वेदर। इट्स ब्यूटीफुल। ये देखिए माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त नज़ारा है। जो लोग मेरे व्यूअर्स नए हैं मेरे चैनल पर, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मुझे कमेंट्स बॉक्स में भी बताएं कि उनको कैसी लगी आज की व्लॉग। इट्स ब्यूटीफुल। तो ये देखिए गाड़ियाँ जो हैं वो फुल लग चुकी हैं आइस के अंदर, यहाँ तक के फ्रीजिंग हो चुकी हैं। फोर्टी सेंटीमीटर स्नो जो है वो पड़ चुकी है। ये देखें, देखने से पता चलता है। कितनी ज़्यादा है, यहाँ तक के ये देखें। ओ माय गॉड। ये देखें
पाँव डाला है तो कितना गहरा तक गया है ना अंदर। लेकिन यहाँ पर दरमियान से जहाँ गाड़ियाँ चलनी हैं ट्रक आया है और क्लीन करके गया है। ये देखें, ओह माय गॉड, फुल फ्रीजिंग है। ओह ओह, ओह माय गॉड। ये देखें, गाड़ी यहाँ खड़ी थी और कितनी ज़्यादा साइड पर बर्फ़ है कि गाड़ी निकालना अब डिफ़िकल्ट हो जाएगा। ओह ओह माय गॉड, ये देखें, इट्स वेरी ब्यूटीफुल। बात कर रही हूँ ना तो जो माउथ है फ्रीजिंग हो रहा है। है ना ब्यूटीफुल। ये देखें, बैठने की बेंच थी तो कैसे देखें स्नो से भर चुकी है। आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कितने इंचेस बर्फ़ पड़ी हुई है यहाँ पर। तो साथ ही में बस स्टॉप भी है, वॉकिंग प्लेस के साथ ही इस तरह से बस स्टॉप पर रुकी है।
वो देखें इतना स्लाइटली और स्लिपरी है कि एक लेडी बस से उतरी हैं और वहीं पर वो बैठ गई हैं कि बहुत ही केयरफुली चलना पड़ेगा। देखने से आपको पता चल रहा होगा। कल मेरा बेटा ना ब्रेक टाइम ना स्कूल के अंदर स्कूल की ग्राउंड में ब्रेक टाइम खेल रहा था, तो वो ना बहुत ही ज़ोर से स्लिप हुआ, तो ना उसके हाथ पे चोट आई है और फिंगर उसकी बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रही है, पेन हो रही है। तो मैंने ना फिर उसको बैंडेज किया, गरम पट्टी से लपेट दिया ताकि उसको पेन थोड़ा बेहतर हो जाए, उसको ज़्यादा पेन नहीं हो। तो बहुत पेन फील कर रहा था, कह रहा था मम्मा मैं स्लिप हो गया और मेरा हाथ नीचे की तरफ टर्न हो गया। तो चलिए हम चलते जाते हैं और साथ साथ बातें करते जाते हैं। बात करने से फ्रीजिंग, मेरा बहुत फ्रीजिंग हो रहा है और बात नहीं हो पा रही। ये देखें बस स्टॉप, ये देखें कितनी ऊपर तक स्नो है। बस स्टॉप जो है एकदम लिपट चुका है स्नो के अंदर। तो ये देखिए कैसा ब्यूटीफुल नज़ारा है। Oops. स्लाइड है, बहुत ही केयरफुली चलना पड़ेगा। तो आज की वॉक फ्रीजिंग वॉक है मेरी ना। हमारे व्यूअर्स ये देखें कितना ब्यूटीफुल है, वाह।
और स्कूल से छुट्टी का टाइम हो गया, बच्चे स्कूल से घर जा रहे हैं। वेरी कॉल्ड। है ना ब्यूटीफुल। व्यूअर्स, आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में क्यों नहीं बताते कि आपको मेरा व्लॉग कैसा लगता है, और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी नहीं करते, आप देखते हो चले जाते हो। मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करो, मुझे अप्रिशिएट भी करो। देखो यार, मैं इतनी सर्दी में आपके लिए निकलती हूँ, आपको यहाँ का वेदर यहाँ दिखाने के लिए सब कुछ। कितनी खूबसूरत ब्यूटीफुल स्नो के साथ खूबसूरत ट्री कैसे लिपट चुके हैं और कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं ना। ये देखिए, यहाँ से शॉर्टकट जाने का रास्ता बनाया हुआ है। तो यहाँ पर इजीली ऐसे पैक शैक हो के ट्राउज़र, एयर टाइट ट्राउज़र, जैकेट, ग्लव्स, दस्ताने और टोपी शोपी पहन के ऐसे वॉक के लिए निकल पड़ते हैं। तो आज मैं भी ऐसे ही निकली हूँ। ये देखिए, देखने से पता चल रहा है इस तरह से विंटर वॉक होती है, फुल पैक होके। वेरी वेरी ब्यूटीफुल। व्यूअर्स, ये देखिए दूर खड़ी है गाड़ी, आपको नज़र आ रही है। आज सुबह मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। मेरी गाड़ी इस तरह स्नो में लिपट चुकी थी कि मैं आपको बता नहीं सकती, और ना एकदम बिल्कुल फ्रीजिंग हुई हुई थी। अब आप यकीन नहीं करोगे, मैंने उसका व्लॉग बनाया है, बस मैं बहुत ही जल्दी अपलोड कर दूँगी। तो ना गाड़ी जो थी इस तरह लिपटी हुई थी कि बस आप मत ही पूछो। मेरे से तो उसकी क्लीनिंग करना इतना डिफ़िकल्ट हो गया कि मुझे अपना व्लॉग ही क्लोज़ करना पड़ा। और वो इतनी फ्रीजिंग हो गई थी कि बर्फ़ जो थी वो उतर ही नहीं रही थी। बस आप व्लॉग देखिए और फिर आप मुझे बताना कमेंट्स बॉक्स में कि वो गाड़ी मैंने कैसे क्लीन किया और कैसे मैं व्लॉग को क्लोज़ किया। और इतनी ज़्यादा सर्दी थी कि आप कुछ मत पूछें। Very beautiful views. All freezing.
अगर फिट रहना चाहते हैं तो दूर तक रोज़ चलें, रोज़ाना 1 घंटा वॉक करें। इट्स वेरी ब्यूटीफुल। ज़िंदगी का दूसरा नाम सेहत है। अगर आप सेहतमंद हैं तो आप ज़िंदा हैं। इट्स वेरी ब्यूटीफुल। ये फ्लो पार्क है जो समर में ओपन होता है। बस अब मैं घर की तरफ जा रही हूँ। तो ये जो ट्री आपको दिख रहा है ये है क्रिसमस ट्री, फिनलैंड का क्रिसमस ट्री, जो कि अभी फुल स्नो में लिपटा हुआ है। इट्स वेरी ब्यूटीफुल।
है ना ब्यूटीफुल व्यू, देखें ज़बरदस्त माशाल्लाह से कैसे सभी ट्री बिल्कुल वाइट और स्नो में लिपटे हुए हैं। पता है क्या टेम्परेचर है? -22 डिग्री। और अगर हम सांस लें ना, नोज़ी हमारी फ्रीजिंग है, और जो हमारे नोज़ी के जो गोल नकले हैं ना, उसके अंदर आइस जमी हुई है, और मेरी आइस जम चुकी है। अब मैं घर की तरफ जा रही हूँ, और मैंने 1 घंटा वॉक की है, और एकदम फ्रेश ब्रीथ। वॉक सेहत के लिए बहुत ही अच्छी है। तंदुरुस्त रहने के लिए वॉक करना बहुत ज़रूरी है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करें। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए जल्दी से, मुझे अप्रिशिएट कीजिए। उसके साथ ही में बेल का निशान है, उसको भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन फ्री में देखने को सबसे पहले आपको मिले। वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिए, बहुत अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर कीजिए। खुश रहिए, अपनी दुआओं में याद रखिए, अपना ढेर सारा ख्याल रखिए, अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखिए। इस कोल्ड वेदर में मैं अब घर जाके बनाती हूँ गर्मा गर्म सूप, और बहुत ही जल्द उसकी रेसिपी अपलोड कर दूँगी। अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखिए। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।